दे नाम ते दियो कोई फकीर नु अल्लाह दे नाम ते दियो साहब जी फकीर की मदद करो। कोई काम क्यों नहीं करते? तुम जवान हो, अच्छी खासी सेहत है तुम्हारी, क्यों नहीं काम करते? साहब जी मजबूरी है, काम नहीं मिलता, कोई काम नहीं देता। ट्राई करोगे तो मिलेगा ना, कोशिश तो करो काम ढूंढने की। कैसे कैसे काम मिलेगा तुम्हें? अच्छे भले तुम जवान नौजवान हो, मांग रहे हो, अपनी जवानी ज़ाया कर रहे हो, ये क्या तरीका है? साहब जी फकीर पे रहम करो, कुछ तो मदद कर दो। नहीं कोई मदद नहीं, जाओ कोई काम करो। अच्छा मजदूरी करो, अपनी मेहनत करके कमाओ। साहब जी कोई काम नहीं मिलता। माफ़ करो, बाहर जाओ। कोई अल्लाह दे नाम ते दियो माफ कर बाबा। कोई दियो चा फकीर पे रहम करो। बाबा का हत्थी पै जाते हो, अल्लाह का नाम मंगते हो या बंदे दे हत्थी पै जाते बहुत हो? गरीब हाँ, और बाबा आखे माफ कर। अल्लाह दे नाम कोई फकीर की मदद कर चा। माँ एक बार क्यों आके माफ कर दे। कोई अल्लाह दे नाम ते दियो चल आ जा, चल आ जा। एक रोज दाड़ी है, रोज दाड़ी अल्लाह राजी हो रोज दाड़ी पूरे रोज दाड़ी किने मंगते भी है ਅਸੀਂ। फकीर की मदद कर, अल्लाह राजी हो गया। हां ਇਹ ਦਾੜੀ ਦੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੰਨੇ ਆਏ ਹੁੰਦੇ ਹਨ। जवाब बिस्कुट बहुत गरीब हाँ। हां ये एक बिस्कुट दी दवाई चना। अल्लाह राजी हो, अल्लाह तेरे बाल ਨੂੰ कामयाब करे। बहुत गरीब ਆ ਹੁਣ ਇतना ਵੀ ਗਰੀਬ ਕੋਈ ਨੂੰ ਕੱਜੇ ਕਰ ਸਕਦਾ। ठीक बाबा कोई अल्लाह दे नाम ते दियो आज बाबा फकीर ਨੂੰ कोई शय नहीं मिली, ना आज दिहाड़ी लगी है ना कोई रोटी खाधी है, भुखा बैठा भुखा। आज देखण चेक करा भाई किसी किसी इकट्ठी की जो रोटी को नहीं खाधी ते भुख लगे पे ओए नो आज मलंग में कहीं कुछ नहीं लिखी, आज कहीं मदद नहीं की थी। इतनी रोटी भी न बन सी। इस टाइम बहुत भूखा बैठा तो कोई शय कौन। कोई अल्लाह देना ते लियो आज मलंग दा के बन सी।